भाई सेटअप तो तगड़ा लग रहा है यार। हाँ भाई बढ़िया लग रहा है वैसे तो। भाई कितना खर्चा लगा होगा वैसे सेटअप पे? 5 लाख तो आगे होगा भाई। नहीं भाई इतना तो नहीं होगा, 10 लाख तो होगा। 10 लाख भाई वैसे प्लेटें कहाँ मिलेंगी? प्लेटें भाई पता नहीं यार। भाई प्लेटें कहाँ मिलेंगी? भाई एक ही ले ले, एक ही चेक कर लेंगे। चल भाई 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 दे भाई, दे दे भाई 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 दे दे भाई। भाई खत्म हो गया। भाई बिरयानी तो बढ़िया हो गई यार। भाई यार चटपटा और मीठा खाते हैं। भाई बड़ी मेहनत से मिल गई।